तो हेलो गाइस, ये आप जो देख रहे हो विंडो एसी है। इसका पहले कंडेंसर में लीक था तो मैंने उसको रिपेयर कर दिया। अब जाके इसका कूलिंग कॉइल में भी लीकेज निकल गया। तो ये देख सकते हो आप, इसको बोलते हैं कूलिंग कॉइल, जो घर को ठंडा करता है। तो मैंने इसका अंदर 500 पीएसआई तक प्रेशर डालने की काम तैयारी कर दी। तो आप देख ही सकते हो, उसमें मैं प्रेशर डालने की काम तैयार कर दी। तो 500 प्रेशर में इस पर होल्ड कर दिया। ये होता है कूलिंग कॉइल, जिसमें मेरे को लीकेज दिखाना था। और ये रहता है इस एसी में, जिसको हम कहते हैं विंडो एसी। तो दोस्तों, मैं पूरे एसी को एकदम तैयारी कर दी ठंडी करने के लिए। इसको बोलते हैं कंडेंसर, जो कि पहले लीक था। इसको बोलते हैं कूलिंग कॉइल, जो अभी लीक था। मैंने इसको अच्छे से रिपेयर कर दिया।